सस्पेंशन से टक टक या कड़क कड़क की आवाज आना एक कॉमन प्रॉब्लम होती है जो कि सस्पेंशन के कंपोनेंट्स के वियर एंड टियर होने की वजह से होती है। तो गाइस आज हमारे पास आई है जीप की कंपास, जिसमें हम आज इसके कंट्रोल आर्म और शॉक एब्जर्वर को चेंज करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कंट्रोल आर्म की, जो कि सस्पेंशन को गाड़ी की चासी से जोड़ने का काम करती है। और हाँ, कंट्रोल आर्म के और भी कई फायदे होते हैं, जैसे कि सस्पेंशन सिस्टम को कंट्रोल करना, स्मूथ राइड, हैंडलिंग एंड स्टेबिलिटी, और गाड़ी के टायर्स को अनइवन टियर एंड वियर होने से बचाता है, जिससे टायर्स का लाइफ स्पैन भी इंक्रीज होता है। और गाड़ी की ऑप्टिमल ड्राइविंग एक्सपीरियंस एंड सेफ्टी को इंक्रीज करने के लिए हमने वोर्न आउट शॉक एब्जर्वर को भी न्यू शॉक एब्जर्वर से रिप्लेस किया, जो कि एक थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग एंड थोड़ा लेबर एक्सपेंसिव प्रोसेस होता है, बट इससे आपकी गाड़ी के सस्पेंशन की आवाज की प्रॉब्लम को दूर किया जा सकता है। ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। थैंक यू सो मच।